हेलो दोस्तों, इस सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल बटन को क्लिक कीजिए। चलिए दोस्तों, आज का एक नया टीवी का फॉल्ट देखेंगे। वर्टिकल लाइन आ रहा है 4 इंच की चौड़ा में, और ऑसिलेशन भी साउंड हो रहा है और ऑसिलेशन भी हो रहा है, देख पा रहे हो। तो इसका प्रॉब्लम क्या है देखेंगे। तो मैंने टीवी को ओपन कर लिया हूँ। अभी देखते हैं इसका प्रॉब्लम क्या है। अब ये किट में एसएमपीएस से वर्टिकल को सप्लाई किया है, माइनस सप्लाई प्लस सप्लाई। ठीक है, पहले वोल्टेज चेक कर लेते हैं। दिख रहा है ना? ठीक है, ये वर्टिकल का माइनस सप्लाई है, 11-12 हो रहा है। ₹10 है और माइनस वोल्ट है -12। ठीक है, तो इसका सप्लाई भी पहले सही करेंगे। सप्लाई भी कम आ रहा है और हीटसिंक भी गर्म हो जा रहा है, इसका मतलब आईसी भी शॉर्ट है। तो पहले हम लोग वोल्टेज सही करेंगे और वर्टिकल आईसी को बदल के देखेंगे। ठीक है, एक कैपेसिटर है 220-25 वोल्ट का है। ठीक है, ये माइनस वोल्ट का है। अब प्लस वोल्ट का भी निकालते हैं। ये भी 220 वोल्ट, 220 एमएफडी 25 वोल्ट का। ठीक है, तो मैंने ये दो कैपेसिटर 220 एमएफडी 25 वोल्ट का, इसको बदलता हूँ।
ये सोल्डरिंग हो गया। थोड़ा साफ कर लेते हैं, ठीक है। अब वर्टिकल आईसी को निकाल लेते हैं। ठीक है, ये निकल गया है। ये 78040 है। तो मैं ये नया आईसी इंस्टॉल करूँगा, ठीक है। अब देखते हैं इंस्टॉल करने के बाद क्या हो रहा है, उसका इंस्टॉलेशन का प्रॉब्लम जाएगा कि नहीं।
जब आप नहीं भेजिएगा तो हम नहीं जाएंगे, आप भेजिएगा बुलाइएगा तो हम जाने के लिए तैयार हैं। आ गया ना भाई, सुनो अपना सब लाइन पकड़ा हुआ है ना, आप लाइन आ जा, हर आदमी पकड़ लेता है। ऐसा बात नहीं है, ऐसा बात नहीं है। आजकल क्या है, सोल्डरिंग हो गया है, पूरा साफ, ठीक है, साफ भी हो गया, सोल्डरिंग भी हो गया। अब चालू करके देखते हैं। देखिए प्लस सप्लाई 15 वोल्ट आ गया, ठीक है, और माइनस 15 भी आ गया। अब करेक्ट वोल्टेज वर्टिकल का सप्लाई अब चालू हुआ है कि नहीं देख लेते हैं। ये वर्टिकल सप्लाई, ठीक है, वो 12 दिखा रहा था, अभी 15 आ गया, ठीक है। अब देखते हैं स्क्रीन में चालू हुआ कि नहीं। ठीक है, चालू हो गया है। मैं वीडियो लगा के देखते हैं, ठीक है। एबी का कनेक्शन दे दिया, एबी भी चल रहा है, वीडियो चल रहा है, ठीक है। तो आईसी शॉर्टेज के कारण से ऑसिलेशन भी हो रहा था, छोटा तो आ रहा था, ऑसिलेशन भी हो रहा था और वोल्टेज ड्रॉप भी कर रहा था। सप्लाई भी 12 वोल्ट हो रहा था वर्टिकल सप्लाई का, जबकि 15 वोल्ट होना चाहिए, 14-15 करीब आना चाहिए, ठीक है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।